अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि HTML बेसिक क्या है, इसके टैग्स क्या हैं। तो सबसे पहले हम HTML बेसिक को देखेंगे। इसमें HTML होम, यू कैन क्रिएट योर ओन वेबसाइट, दिस ट्यूटोरियल्स teaches you everything about HTML. HTML easy to learn, you will enjoy it. Doc type HTML, tag open HTML and tag close, head title and page title, slash head and body. This is the heading H1/H1 and P is the stand for paragraph, P used for paragraph and after that there is a this output. Now, HTML introduction. HTML is the standard markup language for creating web pages. HTML stands for hypertext markup language. HTML describes the structure of web pages using markup. HTML elements are the building blocks of HTML pages. HTML elements are represented by tags. HTML tags label pieces of content such as heading, paragraph, table and so on. Browser do not display the HTML tags but use them to render the content of the page. Example, doc type HTML, HTML head, title page, page title, title, slash head, body. अब उसके बाद हमारे पास ये आउटपुट ये आएगी, my first heading, my first paragraph. उसके बाद हमारे पास ये HTML editors है. Web pages can be created and modified by using professional HTML editors. However, for learning HTML, we recommended a simple text editor like Notepad or PC text editor Mac. We believe using a simple text editor is a good way to learn HTML. Follow the four steps below to create your first web page with Notepad or text editor. Doc type HTML, HTML body, H1, my first heading, /H1, and my first paragraph, /P, and /body, and /HTML. ये हमारी इसकी आउटपुट है, my first heading, my first paragraph. उसके बाद हम मूव होंगे HTML बेसिक की तरफ. All HTML documents must start with a document type declaration. तो ये doc type HTML, the HTML documents itself begins with HTML and ends with /HTML. तो ये सबसे पहले doc type HTML, HTML body, H1, my first heading, /H1, my first paragraph, /P, /body, /HTML. उसके बाद कुछ हमें यूं दिखेगा, my first heading, my first paragraph. उसके बाद हमारे पास HTML element है. तो ये an HTML element usually consists of a start tag and end tag with the content and stutter in between. तो ये हमारे पास इसकी doc type HTML body, H1/H1, P/P, /body, /HTML. उसके बाद जो इसकी आउटपुट है वो हमें कुछ इस तरह से दिखेगी. उसके बाद है HTML elements. तो HTML elements इसकी भी सेम एग्जांपल है. उसके बाद हमारे पास है HTML attributes. तो all HTML elements can have attributes. Attributes
provide additional information about an element. Attributes are always specified in the start tag. Attributes usually come in name values pairs like name is equal to value. तो यहाँ पे अगर हमने कोई इमेज शामिल करनी है, इमेज को, तस्वीर को हमने अपलोड करना है अपनी वेबसाइट पर, तो उसका जो तरीका कार है वो यहाँ पे आपके सामने है. इमेज सोर्स SRC स्टैंड फॉर सोर्स इज इक्वल टू, जो भी आपने नाम उस पिक्चर का रखा हुआ है वो आपने नाम वहाँ पर लेना है. जैसा कि यहाँ पे girl.jpg है, क्योंकि फाइल टाइप जो भी होती है तो वो उसका जो एक्सटेंशन है लास्ट में वो JPG आती है. तो यहाँ पे हमारे पास PC में जो पिक्चर सेव है उसका नाम है girl.jpg. उसके बाद इमेज सोर्स इज इक्वल टू इमेज girl.jpg, ठीक है. उसके बाद हमारे पास इसकी विड्थ और इसकी जो हाइट है वो आती है. तो यहाँ पे हम विड्थ इज इक्वल टू 500, आप 400 भी कर सकते हैं, 300 भी कर सकते हैं, 200 भी कर सकते हैं, 1000 भी कर सकते हैं. और हाइट इज इक्वल टू 600, इसको भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, डिपेंड ऑन योर ओन डिज़ायर्स. उसके बाद हमारे पास इमेज सोर्स इज इक्वल टू इमेज girl.jpg, alt इज इक्वल टू girl. तो उसके बाद ही हमारे पास ये इसका दूसरा नीचे जो नेम शो होता है वो भी है. तो इसकी जो आउटपुट है वो कुछ इस तरीके से होगी, दिस लिंक, दिस इज़ आ लिंक, और ये गर्ल विद अ जैकेट. उसके बाद हमारे पास है HTML हेडिंग, ये मेरे ख्याल से हाँ H1 H2 H3 H4 H5 H6, ये हमारे पास इसके 6 टैग्स होते हैं H1 के. तो जो सबसे बड़ा टैग्स है वो है H1 का, और जो सबसे छोटा टैग है वो है H6 का. तो अगर हम इसको आउटपुट इसकी देखें तो वो कुछ इस तरह से हमें दिखेगी. ये देख लें, जो हेडिंग H1 है वो सबसे बड़ी है, जो H6 है वो सबसे लास्ट में है. उसके बाद हमारे पास HTML पैराग्राफ है. तो ये हमारे पास पास पैराग्राफ है, उसकी आउटपुट कुछ इस तरीके से है. और उसके बाद है HTML styles. Setting the style of an HTML element can be done with the style attributes. The HTML style attribute has the following syntax. Tag name style is equal to property value. The property is CSS property, the value is CSS value. तो ये देख सकते हैं आप, body style is equal to background, color powder blue. तो जो ये powder blue है ये भी एक color का नाम है, ठीक है. अभी हम इसकी जब आउटपुट देखेंगे तो वो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपके सामने. ये देखें आप. उसके बाद हमारे पास ये है HTML formatting. HTML also defines special elements for defining text with a special meaning. HTML uses element like B. तो B का मतलब होता है ब्रेक टैग. इसके लिए हम एक लाइन को छोड़कर दूसरी लाइन पर अगर जाना चाहते हैं तो बी का टैग इस्तेमाल करेंगे, और अगर हम चाहते हैं कि जो वर्ड्स हमारे इटैलिक हो जाए तो आई का टैग इस्तेमाल करेंगे. तो ये देखिए आपके सामने एग्जांपल है. बी का टैग हमने यूज़ करने के लिए जो है बोल्ड, टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए, और जो आई है उसको इटैलिक करने के लिए. इस तरीके से ये सारा प्रोसीजर आपके सामने है. तो इसको आप रीड करें, पास करके इसको एक दफ़ा देख लें. इसकी जो आउटपुट है हमारे पास कुछ इस तरीके से आउटपुट आएगी. उसके बाद ये हमारे पास HTML कोटेशन है. HTML कोटेशन एलिमेंट्स डिफाइन द शॉर्ट कोटेशन. ब्राउज़र यूजुअली इंसर्ट कोटेशन मार्क्स अराउंड द क्यू एलिमेंट्स. तो इसकी जो हमारे पास ये इसकी इनपुट है, और उसकी जो आउटपुट है वो हमारे पास ये इसकी आउटपुट है. उसके बाद HTML कमेंट्स हैं. यू कैन ऐड कमेंट्स टू यूर HTML सोर्स बाय यूजिंग द फॉलोइंग सिंटैक्स. और ये इसकी हमारे पास एग्जांपल
इनपुट की और ये हमारे पास इसकी आउटपुट की। इस तरीके से HTML कलर्स हैं। HTML कलर्स आर स्पेसिफाइड यूजिंग प्री डिफाइंड कलर नेम्स RGB, HEX, HSL, RGBA, HSLA values. HTML support 140 standard color names. In HTML colors can be specified by using a color name. Example, H1 style is equal to background color Dodger blue, hello world. The style is equal to background color tomato. तो हमारे पास जब इसकी आउटपुट आएगी तो वो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगी। ये देखें हेलो वर्ल्ड लॉरम आईपिज़म। तो ये देखें ये जो लॉरम आईपिज़म ये यहाँ पे लास्ट में, तो इस तरीके से इसकी आउटपुट है। उसके बाद ये HTML CSS है, इसको भी आप अच्छे तरीके से रीड कर सकते हैं। ये स्टाइल इज इक्वल कलर ब्लू, इसकी जो आउटपुट है वो कुछ इस तरीके से होगी। ओके फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने जो भी आप